और 220 का उसके बाद 100 रुपये क्या है? एक ही क्या 450 की कौन सी वाली कवर 450 रुपये 250 की रिंग कितनी है 5 310 की बैटरी है जैसे हाँ 5 की रिंग है 200 रुपये की इसीलिए सब्जी घूमता 210 200 140 के नहीं 250 की देना 100 रुपये ये महंगी दी 100 रुपये जमा करके गए नो बॉडी आती है 100 रुपये दो लास्ट ब्याज इसमें है छोड़ा और वाइट है निकाल लो चेक कर लो छोटा मोटा और सुनो हाँ कितने दिए मैंने आपको 1200 30 रुपये हाँ ये अलग कलर दे दिया सारे ने सब मिक्स करवा मोबाइल लेने क्या मोबाइल ये तो सब में लग जाओ जाओ बड़े आराम से गया मैं ध्यान से अरे यार एक चीज़ दी इसमें साले ने ये बहुत दिमाग चलाता है सारा डाल देता पूरा में भैया क्या हो गया 100 रुपये क्या कहाँ से 100 रुपये और बैटरी वापस कराई होगी ना उसकी हाँ वो कहाँ 200 बचे तो वो उसको 5 करके दे दिया देखा ना पंजाब मॉडल लोगों ने सैंपल दिखा रहे मैंने बेच के दिए सब दुकान में देंगे हां सिग्नेचर के भी खत्म हो रहे वो अरे नए ऑर्डर नहीं चाहिए टेक नहीं कर रहा भैया ऑर्डर पे लग ये घूम तो रहा था यार भाऊ वो बोल रहा है घूम नहीं रहा है वो ऊपर करवा देते ना नहीं कर रहा है रेट आधार कार्ड भाई एडो की मिल सकती है ये मानो तुम्हारे सामने देखो एक केजी क्यों मिल सकती है ये केजी 200 पैसा करते होगा 240 दे देना ये देखो ये बता रहा है है केजी 8 इतना आधा करने नहीं आएगा आधा का लेना नंबर नहीं चाहिए वो अंगूठी हो जाएगी नंबर नहीं चाहिए और एडो की सबसे अच्छी चीज भाई शाकाहारी से मांसाहारी नहीं दे दो आज 5 दिन बाद तोड़ के क्यों तोड़ के फेंक दोगे 1.5 की